Honor N9 9N. 9N correct. Wow, new mobile, Sujan bhai. जूम कर इसको, जूम कर देंगे। अब ये है हमारा ओरिजिनल बॉक्स Honor N9N। क्या क्या दिखा है, इसका प्राइस देख लीजिए। 4 GB वेरिएंट, 64 GB रोम। अब इसका हम अनबॉक्सिंग करेंगे। सबसे पहले हमको क्या करना है, हमको इसको खोलना है। हम उसको पैकिंग थोड़े मजबूत है। This mobile has launched on yesterday only in market. इतना नाम निकल रहा है, बहुत टाइट है, इसलिए मैं धीरे धीरे खींच रहा हूँ इसको। ये फाइनली मेरे को मोबाइल मिल गया है। This is Honor 9N. Okay, मोबाइल को ब्लू कलर, मोबाइल का रख लो। देख लीजिए ब्लू कलर में। ठीक है, अभी इसको हम साइड में रख लेते हैं, अंदर क्या क्या देख लेते हैं। सबसे पहले दिया इसने EMI नंबर, सो रख लेते हैं साइड में। फिर इसके अंदर देखते हैं, यहाँ पर हमको मिला ये वारंटी कार्ड, वारंटी लेटर। यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल दिया है, ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का है पर बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, देख लीजिए। इसको हम साइड में रख लेते हैं। तो देखते हैं अंदर क्या दिया है। अंदर एक केस दिया है, देखेंगे कैसा है। इसका लुक भी बहुत अच्छा है, थोड़ा ज़्यादा हार्ड नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, चल जाएगा। तो रख लेते हैं, अंदर देखते क्या है। इसमें ये केबल है, पर ये USB केबल नहीं है, नॉर्मल केबल ही है, इतना ये नहीं है। चलिए इसको रख लेते हैं। देखिए ये चार्जर दिया इसका Honor का, 2 एम्पेयर 5 वोल्ट। चलिए इसको रख लेते हैं। अंदर कुछ नहीं दिया, हेडफोन देना था शायद पर नहीं दिया, चलो कोई नहीं। अब हम मोबाइल को बूट करते हैं। ये हम मोबाइल को बूट करेंगे। चलिए देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।